अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, मैं हूं दानिश मलिक और आप सब देख रहे हैं नेक रास्ता यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि अजान के वक्त कुत्ते क्यों रोते हैं। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे मेरी दरख्वास्त है, हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो पसंद आने पर इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। दोस्तों, आपने अक्सर देखा होगा सुबह यानी फजर की अजान के वक्त कुत्तों को ज़्यादातर रोते हुए देखा होगा। दोस्तों, अल्लाह ताला ने जानवरों को एक ऐसी ताकत अता फ़रमाई है जो इंसानों को नहीं अता की। वैसे तो दोस्तों, अल्लाह ताला ने इंसानों को अशरफुल मखलूक़ात बनाया है, यानी कि अल्लाह ताला ने इस पूरी मखलूक में सबसे बेहतर इंसान को बनाया है। अल्लाह पाक ने हमें देखने के लिए आँखें दी और सुनने के लिए कान और बोलने के लिए ज़ुबान अता फ़रमाई, लेकिन अल्लाह ताला ने इंसान को वो ताकत नहीं दी जो कि जानवरों को दी है। दोस्तों, जानवर कुछ ऐसी चीज़ें भी देखते और सुनते हैं जो इंसान ना तो देख पाता है और ना ही सुन पाता है। दोस्तों, आपने देखा होगा ज़्यादातर कुत्ते सुबह फजर की अजान के वक्त ही रोते हैं। दोस्तों, रात के वक्त ही सारी बलाएं और शैतान निकलते हैं और जब सुबह फजर की अजान होनी शुरू हो जाती है तो ये शैतान और बलाएं भागनी शुरू हो जाती हैं। ये सारी बलाएं कुत्तों को दिखाई देती हैं, इसीलिए अजान के वक्त कुत्ते रोना शुरू कर देते हैं और कुत्ते हमें रो रो कर आगाह करने की कोशिश करते हैं, लेकिन बेज़ुबान होने की वजह से बता नहीं पाते। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को दिल से लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें सभी दोस्तों के साथ में, ताकि ये मालूमात सभी भाई बहनों तक पहुँच सके। तो मिलता हूँ आपसे एक और नई वीडियो में, तब तक के लिए दुआ की दरख्वास्त। अल्लाह हाफिज़।